क्या कर रहे हो? क्या कर रहे हो? मक्खी मार रहे हो या मुझे मार रहे हो? जॉन, ये लो स्नीजिंग स्प्रे जो तुमने मुझसे मंगवाया था। इसके ऊपर मैंने पूरे 5 करोड़ रुपए खर्च किए हैं, जो मुझे अभी चाहिए। ओके वायरस सर, ओके ओके, नो प्रॉब्लम। पैसे मिल जाएंगे, पर पहले मैं स्प्रे को चेक तो कर लूं। जॉन, इसे ही तुम दोस्ती कहते हो? मैं अपने पैसे नहीं छोड़ूंगा। अरे कोई इस डोंकी को दूर भगाओ। डोंकी! निकल। अरे मोटू, क्या है तब से इतनी जोर जोर से छींक रहे हो? सो जाओ, चुपचाप सो जाओ। पतलू, ये इतनी तेज रोशनी घर के अंदर तक कैसे आ रही है? खिड़की बंद करो, खिड़की बंद करो। अरे मोटू, आँख खोलकर देखो। तुम्हारे घर का खिड़की, दरवाजा, दीवार, छत कुछ भी नहीं है। क्या? क्या? अरे मोटू, हमारा घर कहाँ गया? सामान कहाँ गया? बॉक्सर भैया, तुम्हें कुछ पता है क्या? अरे मुझे क्या पता। रात भर मोटू के जोर जोर से छींकने की आवाज आती रही। सुबह जब मैं घर से निकला तो तुम दोनों खुले आसमान में सोए पड़े थे। मोटू, तुम इतना क्यों छींक रहे थे? बॉक्सर भैया, लगता है मुझे जबरदस्त जुकाम हो गया है। ओए मोटू, तुम्हारी छींक थी कि सुनामी? निकालो मुझे। सॉरी बॉक्सर भैया, लेकिन मैं आपको नहीं निकालूंगा, क्योंकि अगर मैंने आपको निकाला तो आप मुझे बहुत पीटोगे। अरे निकालते हो कि नहीं? नहीं निकाला तो भी मारूंगा, और ज्यादा मारूंगा। निकाल मुझे। चिका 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 ढिंका चिका ढिंका चिका रे। अब मोटू की छींक निकलेगी और सबकी चीख निकलेगी। अब तो मोटू पतलू की दुर्गति होने वाली है, दुर्गति, क्योंकि मैंने मोटू की नाक पर स्नीजिंग स्प्रे कर दिया है। अब मोटू सांस कम लेगा और छींकेगा ज्यादा। अच्छा, तो मेरा ये हाल तुमने किया। जॉन, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, नहीं। पतलू, इससे पहले कि मुझे छींक आए, जल्दी से समोसे खा लेता हूँ। हाँ, छींक आए से तुम्हारा क्या मतलब है मोटू? कुछ नहीं, जल्दी से एक गर्मा गर्म समोसे खिला दो। अरे तो ये लो। मोटू जल्दी करो, डॉक्टर झटका के पास जाना है। अब तुम सिर्फ नीचे देखकर चलना। तुम सही कह रहे हो पतलू, मैं दाएं बाएं बिल्कुल नहीं देखूंगा, सीधा देखूंगा, सीधा नीचे। देखा, मैंने कहा था ना, नीचे देखकर चलोगे तो कुछ नहीं होगा। कुछ नहीं हुआ ना? होगा कैसे? मैं उड़ गया हूँ पतलू। धूप तो निकलने का नाम ही नहीं ले रही। 4 दिन हो गए, सूरज की किरण ही नहीं देखी। अब ये कपड़े सूखेंगे कैसे? बॉस, वो देखो, मोटू उड़ता हुआ आ रहा है। ये क्या है? हमारे कपड़े। सॉरी, क्या करूं? ठीक है कि रुकती ही नहीं।
अब ये सब धोबी मिलकर मोटू को पीट पीट कर धोबी पर छाड़ देंगे, रगड़ रगड़ कर धोएंगे और जब रस्सी पर लटका कर सुखाएंगे तो मोटू कितना सुंदर लगेगा धोबी घाट में। अरे मोटू, सुबह से कहाँ दौड़ रहे हो? पतलू, मैं क्या करूं? मेरी छींक तो मेरी जान की आफत बन गई है। जल्दी बड़े भैया के पास चलो, जल्दी चलो। हमें आज अपना सपना पूरा होते हुए देखकर बहुत खुशी हो रही है। ये कॉलोनी उन लोगों के लिए है जिनके पास रहने को अब तक कोई घर नहीं है। कॉलोनी रीडेवलपमेंट का काम बखूबी पूरा हुआ है, उसके लिए सबको हमारी तरफ से शुभकामनाएं। मंत्री जी, ये काम आपने बहुत अच्छा किया, बहुत अच्छा। इस कॉलोनी से कितने सारे लोगों को घर नसीब होगा। नहीं मोटू, नहीं मोटू, मोटू छींकना मत। पतलू, मेरी वजह से इनके घर उजड़ गए। खाली पेट मेरे दिमाग की बत्ती नहीं जलती। अब तुम ही कुछ सोचो, कुछ करो पतलू। मोटू, रोने से कुछ फायदा नहीं। आइडिया ये है कि यहाँ से भागो। जान बनेगा डॉन। मोटू ने इन सब के घर छीन लिए। अब तो मोटू ना घर का रहेगा और ना घाटे का। बड़े भैया हेल्प करो, मदद करो। मेरी छींक है कि रुकने का नाम ही नहीं ले रही है। मोटू मेरे भाई, मेरी यार छींक ही तो है, रुक जाएगी यारी। मैं अभी तुम्हें एंटीडोट देता हूँ, दवाई देता हूँ, लेकिन पहले तुम मुझे छींक कर दिखाओ। मैं पहले चेक तो कर लूँ कि कैसी छींक है। मोटू मेरे भाई, मेरे यार। ये कैसा छींक है? हम अपने 20 साल का तजुर्बा में ऐसा छींक पहले कभी नहीं देखा। सॉरी बड़े भैया, वेरी सॉरी। मारो। आप लोग प्लीज शांत हो जाइए। देखिए, मोटू ने ये सब कुछ जानबूझकर तो नहीं किया ना? हाँ भाइयों, वो तो जॉन ने मुझे कुछ सुंघा दिया है जो मुझे बार बार छींक आ रही है। मैं धीरे धीरे करके सबका नुकसान चुकता कर दूंगा। मोटू, तुमने नुकसान नहीं बल्कि हमारा काम बना दिया है। हमें तो शादी के लिए कपड़ों को पहुंचाना था, लेकिन 4 दिन से कपड़े सूख ही नहीं रहे थे। तुमने एक ही छींक में सबके कपड़े सुखा दिए। हम तो तुम्हारा शुक्रिया करने आए हैं। हाँ मोटू, हम भी तुम्हारे शुक्रगुजार हैं, क्योंकि कॉलोनी उड़ने से ये पता चला कि वो कितनी कमजोर बनी थी, जो एक छींक का वार तक नहीं सह पाई। अरे तो किसी तूफान को कैसे झेल पाती? अगर लोग कॉलोनी में रहना शुरू कर देते तो कितनी जानों को खतरा हो सकता था। मैं उस कॉन्ट्रैक्टर के खिलाफ केस करूंगा। ये तो पूरा का पूरा दांव ही उल्टा पड़ गया। सोचा था सब मोटू को कूटेंगे, मारेंगे, पीटेंगे, पर यहाँ तो सब उसकी तारीफों के पुल बांध रहे हैं। मोटू रुक जाओ, बस थोड़ी देर रुक जाओ। पतलू बहुत जोर से छींका रही है। क्या करूं, क्या करूं? मुंह उधर करो, जॉन उधर है। छींको। मुझे नीचे उतारो, कोई बचाओ।
सॉरी मोटू, मुझे बचा लो ना। जॉन, तुमने मेरे लिए इतना कुछ किया तो जाओ, मेरी तरफ से तुम भी सैर सपाटा करके आओ। अरे घूरना बंद करो, पहले सब्सक्राइब करो।